Chief Guest of Rajkumar Anand Ji, Honorable Cabinet Minister, Social and Welfare, Labour and many other departments in Government of India. Respected all guests of honor and our faculty member of the Bharat Virtual University, Peace and Education, and those who are going to receive the graduation of honorary doctorate degree and the faculty member of the university. The Lifetime Achievement Award, the means of the honorary doctorate award, goes to the correct and having the extra knowledge person who are getting the milestone in their field after long period of the effort and struggling, particularly of the public interest only. Our honorable award receiver are not only for excel in the academic of knowledge, but they are also very good at the extracurricular activity like social service, moral work, and super performance in sports and other oriental human resource. And extremely pleased to announce that the contribution to the each and every 1% here has borne fruits. So I thank you all of having come together and addressing grace of the success in this honorary doctorate award ceremony. At last, once again, I put it for the, my artist graduation with the warm records. There are three type of doctorate in print of put it your name in the doctor. First is who the MBBS qualified, who the MD can put it in the print of name the doctor, become a doctor. Who is the professor of PhD degree, the university professor, then can put it on it, put it in print of name if doctor. That is the who the lifetime achievement, who the post etc. curriculum, they are also put it in doctor in print of name. When putting the doctor up in the print of name, your reputation will become more respect also. Everywhere you go, any official, any district collector office, anybody in the minister, you can show the vision card, they'll give the priority base, you will get it like. At last, once again, I put it the fourth artist graduate with a warm record. Thank you, once and all, Jai Hind. God bless. Now, without further ado, let's start with the ceremony for which we are all here today. The award ceremony is for those people who believed ki todna hai har pinjra, meri udaan abhi baki hai. Ki todna hai har pinjra, meri udaan abhi baki hai. Manzile zameen bhar nahi, aasman chuna abhi baki hai. So I request you all to give a huge round of applause for yourselves as we start with the ceremony. So all the names are in alphabetical order. We'll be calling you one by one, so please be ready. Thank you so much. First off, we have Mr. Ashwini Kumar getting his degree in integrated pest management, and he has developed organic, non-poisonous and non-hazardous pest control products and is a recipient for National Award, Quality Award as well. Request you on the stage, sir. Next up, we have Mr. Darvesh Bansal. You are getting your degree in social work, an avid social worker. Request you on stage, sir. Mr. Darvesh Bansal, next up we have Mr. Deepak Gujar. You are getting your specialization in social services. Request you on stage, sir. Next up, we have Ms. D. Punarvi Sandesh. You are getting your honorary doctorate in legal aid and social services. I request you on stage, ma'am. Next up, we have Mr. Krishna Kumar Sharma. You are getting your honorary doctorate in importance of Sanskrit in our life.
one of the oldest languages that we are that is extincting, I would say. You have been teaching and preaching Sanskrit for past 40 years. Thank you so much for your work in the field, sir. We request you on stage. Next up, we have Mr. Kuldeep Gupta. You are getting honorary doctorate in the field of marketing. Request you on stage, sir. Next up, we have Mr. Nitin Saxena. You are getting your honorary doctorate in information technology, a technology enthusiast, and you come with an experience of almost 25 years plus. Request you on stage, sir. Next up, we have Ms. Richa Tripathi. You are getting your honorary doctorate in social work. You are an attorney with Allahabad High Court, and you have devoted your life serving unprivileged and promoting social and children's welfare. Request you on stage, ma'am. Next up, we have Shailendra Solanki ji. You are getting your honorary doctorate in education and social services. Request you your presence on stage, sir. Next up, we have Ms. Sangeeta Goyal. You are getting your honorary doctorate in the field of management. Next up, we have Mr. Sanjeev Singh. You are getting your honorary doctorate in social work. Mr. Sanjeev Singh, you are a teacher for past 7 years. Is been doing great social work. You are getting your honorary doctorate. Next up, we have Srishti Saurabh Jha. Srishti ji is getting her honorary doctorate in academic content writing. It's even better when a father takes award on behalf of her daughter. I know it's a privilege indeed. Please give a huge round of applause. Next up, we have Shlesha Chauhan. You are getting your honorary doctorate in hand embroidery with natural dyes, a fashion designer working with natural dyes and in textile industry for past 25 years. Request your presence on stage, ma'am. A little louder would be nice. Next up, we have Mr. Sunil Kumar. You are getting your honorary doctorate in social work. An avid social worker working in the field for past 15 plus years, request your presence on stage, sir. Next up, we have Ms. Urvashi Sharma. You are getting honorary doctorate in human resource management and organizational behavior. An experienced individual for past 21 years have worked with various MNCs in the field of human resource management and organizational behavior. Next up, we have Mr. Puleen Sharma. You are getting your honorary doctorate in plant biology and nature conservation. Request your presence on stage, sir.
Mr. Sunil Tutto. You are getting your honorary doctorate in the field of astrology and occult science. Request your presence on stage, sir. Next up, we have M.D. Rajmoni Hussain. You are getting your honorary doctorate in literature and social work. Request your presence on stage, sir. Parvati Srinivasan, please come for the social servicing in educational. She is the principal of Kendriya Vidyalaya also. Please come on the stage. आफ्टरनून सभी सम्मानित मंच और डीन साहब मिस्टर टीएन स्वामी जी, वाइस चांसलर देवेंद्र पाठक जी, चेयरमैन कुमार राजेश जी और सभी मंच पर उपस्थित सम्मानित जन और सभागार में उपस्थित सभी साथियों को मेरा नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड आफ्टरनून। भारत यूनिवर्सिटी फॉर पीस एंड एजुकेशन 2017 में रजिस्टर्ड हुई थी और उसके बाद स्टूडेंट्स के लिए सफलतापूर्वक अपना काम कर रही है। तीन बार ये डिग्रियां और इस तरह के आयोजन कर चुके हैं और यूनिवर्सिटी कि जो भी प्लान्स हैं उसके हिसाब से काम कर रही है। और ये वर्चुअल यूनिवर्सिटी है। आप देखिए कि हम जब छोटे थे, जब हम पढ़ते थे तो कॉरेस्पोंडेंस से, अगर हम रेगुलर स्कूल नहीं जाते थे, कॉलेज नहीं जाते थे, तो कॉरेस्पोंडेंस एक सहारा होता था डिस्टेंस लर्निंग का। और कॉरेस्पोंडेंस में कोई भी हमारा इंट्रैक्शन ऑनलाइन या जूम पर या किसी तरह से नहीं हुआ करता था। सीधी बुक्स आती थी और उसके बाद एग्ज़ाम में बिठा दिया करता था। लेकिन कॉरेस्पोंडेंस से ऑनलाइन और वर्चुअल का ये जो सफ़र है, ये इतना आज इतना आसान बन गया है कि अगर हम ढंग से वर्चुअल लर्निंग करना चाहें तो सब कुछ सीख सकते हैं और ये बिल्कुल क्लासरूम की तरह हो सकता है। ज़िंदगी में जैसे आज ऑनरेरी डिग्री आप लोगों को मिल रही है, जब हम मेहनत करते हैं, सफल होते हैं, आचार्य जी यहाँ पर बैठे हुए हैं, सफलता जब हमें मिलती है उसका कोई गणित नहीं है। मुझे नहीं लगता कि कोई सफलता का सूत्र है जिसकी वजह से कोई आदमी सफल होता है। लेकिन जब सफल हो जाता है उसके बाद आपकी परीक्षा चालू होती है, उसके बाद आपको जान लड़ानी होती है कि सफलता जो मुझे मिली है ये नकली ना साबित हो जाए। उस सफलता को डिगने नहीं देना, उस सफलता को संभाले रखना, वो एक चैलेंज होता है। तो वैसे ही इस तरह की डिग्री जो ऑनरेरी डिग्रीज होती हैं वो चैलेंज आपके सामने आएगा कि आज आपको डिग्री तो मिल गई लेकिन इस डिग्री के काबिल बनना, उस डिग्री की लाज रखना, ये आप लोगों को लगातार अपने जीवन में प्रयास करके समझना पड़ेगा कि हम किस तरह से आज डॉक्टर लिखेंगे लेकिन हम इस लायक, इस हमारे काम, हम इस तरह से जीवन में रहें, इस तरह के काम करें। अगर हम सोशल सर्विस के लिए हमें डॉक्टरेट ऑनर की है यूनिवर्सिटी ने, तो हम और भी अच्छे सोशल सर्विस करें, और भी अच्छा जीवन में बनने की कोशिश करें। यही इस तरह की डिग्री देने का मेरे ख्याल से यूनिवर्सिटीज़ का उद्देश्य होता है और यही हम लोगों को लेने का उद्देश्य होता है कि हमें इस तरह का मनोबल। मैं आई वॉक थ्रू अ चाइल्ड लेबर इन माई चाइल्डहुड,
मैं अपने बचपन में एक बाल मजदूर का काम किया है मैंने, और उसके बाद बाल मजदूर बना, फिर ट्यूशन पढ़ पढ़ के अपनी पढ़ाई पूरी की, और आज मैं उसके बाद एक सफल व्यवसायी बना, फिर विधायक बना, फिर उसके बाद आज दिल्ली में मंत्री हूँ, लेबर मिनिस्टर हूँ, 7 तरह की मेरे पास मिनिस्ट्री हैं। लेकिन इस सब में जब इन दौरों से गुजरा तो मुझे लगा कि मैं हर दौर में एक चीज़ तो सीखी कि हर दौर में मैंने देखा कि मैं एक स्टूडेंट रहा, हर मोड़ पे जो भी रास्ता चला, चाहे वो विधायक का था, चाहे वो बाल मजदूर का था, चाहे वो ट्यूशन पढ़ाने वाले मास्टर जी का था, हर एक में एक स्टूडेंट भी रहा मैं और सीखता रहा, और आज भी मुझे लगता है कि मैं एक स्टूडेंट हूँ और मैं सीखने की कोशिश करता हूँ, और आज मैं मंत्री होने का काम सीख रहा हूँ, मुझे ऐसा लगता है। तो ए मैनेजर स्टूडेंट थ्रू आउट इज लाइफ, तो हमें सीखते रहना चाहिए, सीखने की ललक होनी चाहिए, कुछ ठान लेने की ललक होनी चाहिए, कुछ कर गुजरने की ललक होनी चाहिए, यही मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा। मैं एक बार पुनः आप सबको कॉन्ग्रेचुलेट करता हूँ, धन्यवाद देता हूँ, आपके उज्ज्वल भविष्य के लिए खूब सारी शुभकामनाएं देता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। एक श्लोक आया है, विद्या ददाति विनयम, विनयम ददाति पात्रताम, पात्रताम धनम आपनोति, धनात धर्म तथा सुखम। तो ये संस्कृति की, भारतीय संस्कृति के अंदर, सनातन पद्धति के अंदर इतना सुंदर व्यवस्था की गई कि विद्या को प्राप्त करना हम सबका सबसे पहला लक्ष्य होना चाहिए। यदि विद्या नहीं है तो पात्रता नहीं प्राप्त होती। विद्या ददाति विनयम, विनयम ददाति पात्रताम, यानी विद्या से विनय आती है, विनय से पात्रता आती है, और पात्रता से धन आपनोति होते हैं। जहां धन होगा वहां वास्तविक तौर पे सुख ही सुख होगा। ये भारतीय संस्कृति का एक बड़ा मूल मंत्र कहा गया है, क्योंकि धन समृद्धि नहीं होगी तो वास्तविक तौर पर विजय और शांति कैसे हो सकती है। और सब सबको एक ही लक्ष्य प्राप्त करने का प्रयास करना चाहिए, विद्या का। और हमारे मंत्री जी यहाँ विद्यमान हैं, और उन्होंने अपनी पूरी कथा यहाँ सुनाई कि किस प्रकार से जमीन से जुड़कर उन्होंने कैसे आज जिस पद पर आसीन है, और दिल्ली क्षेत्र में हम विद्यमान हैं। माननीय अरविंद केजरीवाल जी ने विद्या को प्राप्त करने के लिए स्कूल्स की जो स्थिति इस देश भारत दिल्ली में बनाने का प्रयास किया है, वो भी एक बहुत सुंदर प्रयास है। हमारे मंत्री चीफ मिनिस्टर साहब जब बने तो उन्होंने दिल्ली की सबसे पहला जो कार्य किया था, मुझे अभी भी याद है मंत्री जी, कि उन्होंने ये कहा था कि स्कूलों की व्यवस्था सबसे ठीक करने के प्रयास करना चाहिए, और दिल्ली में एमसी जो स्कूल्स थे, दिल्ली गवर्नमेंट के स्कूल्स, तो उन्होंने मॉडल रूप में तैयार करने की सुंदर व्यवस्थाएं बनाई। और आज सब आप सब लोगों ने अपने अपने क्षेत्र में जो कार्य किया है, मुझे ये समझ में आ रहा है, कुमार राजेश जी ने जिस प्रकार से सुंदर एक गुलदस्ता बनाने का प्रयास किया, यहाँ जो लोग उपस्थित हैं वो व्यक्ति नहीं है, वो अपने आप में एक इंस्टीट्यूशंस हैं, और अपने अपने इंस्टीट्यूशन को सुंदर तरीके से अभिव्यक्ति करते हैं। और हम सबको एक प्रयास करना चाहिए कि इस देश में हम उपस्थित हैं, इस देश को विद्यावान, सुंदर, पात्रता के युक्त हम बनाने का प्रयास करें। जो पुराना समय था गया, आज नया भारत है, नए भारत का निर्माण हम सबको एक साथ जुट होकर करने का प्रयास करना चाहिए। आज राजनीति में जिस प्रकार की भयावह उठापटक बनी हुई है, लक्ष्य सबका एक है लेकिन हर कोई अपने अपने अनुसार चलाने का प्रयास कर रहा है। यदि हम सब विद्यावान हो जाएं, आज एजुकेशन के क्षेत्र में
ये भारत वर्चुअल यूनिवर्सिटी और फॉर पीस एंड एजुकेशन की जो व्यवस्था की गई है कि आप सब जो विद्यावान बनाने का प्रयास, संस्कार युक्त बनाने का प्रयास जो किया जा रहा है वो वास्तविक तौर पे सबसे सुंदर है। संस्कार युक्त यदि हो जाते हैं तो अपने आप जनमानस के कल्याण के लिए हम कार्य कर सकते हैं। मैं कुमार जी को, कुमार हमारे राजेश जी को बहुत सुंदर आशीर्वाद ही प्रदान करूंगा और कहूंगा कि बहुत सुंदर आपने प्रयास किया है। इसी प्रकार से लोगों को एक साथ जोड़ते रहें और हमारे जमीन से जुड़े हुए लोगों को लाने का प्रयास करें, जिस प्रकार से आप हमारे आज मुख्य अतिथि स्वामी मंत्री जी को यहाँ लाने का प्रयास किया है। आप सब भी उनसे इस पास प्रेरणा लेके हम लोग बहुत कार्य कर सकते हैं। धन्यवाद। कभी कभी समाज में कई विपदाएं आ जाती हैं, जैसे कोरोना काल में किसी भी विपत्ति का कोई भी अगर काम अगर उसके विपरीत करना हो समाज सेवा के लिए तो छोटा से छोटा भी काम करके इस अवार्ड को प्राप्त किया जा सकता है। और मैं आप लोगों से यही अनुरोध करूंगा कि कभी भी समाज में किसी भी तरीके की कोई दिक्कत आए तो सभी को मिलजुल कर काम करना चाहिए। धन्यवाद भारत वर्चुअल यूनिवर्सिटी को इस उपाधि देने के लिए। धन्यवाद सर, आपने मुझे ये मंच दिया और मेरा सौभाग्य है कि यहाँ पे देश भर के अलग अलग क्षेत्रों के विशेषज्ञ, विशिष्ट जन और जो अपने राष्ट्र के लिए समर्पित लोग हैं उन लोगों के बीच आने का मुझे मौका मिला। मेरा थोड़ा सा परिचय देना चाहूँगा। मैं एक आध्यात्मिक ऊर्जा वैज्ञानिक हूँ जो आध्यात्मिक ऊर्जा और हीलिंग पर कार्य कर रहा हूँ और मेरा विशेषज्ञता तो एज ए भविष्यवक्ता है, पर साथ ही में इस आज की जो मॉडर्न साइंस है उसको प्राचीन विज्ञान के साथ जोड़ना चाह रहा हूँ। जो हमारा प्राचीन अध्यात्म था उसी के कारण पूरा भारत एक विश्व गुरु के रूप में जाना जाता था। उसी आध्यात्मिक ज्ञान को हम पुनः मॉडर्न पैरामीटर्स पे रख के उसको वैश्विक धरातल पे हम इसको जागृत करना चाह रहे हैं, तो यही हमारा एक मिशन है। इसके लिए मैंने एक कॉस्मिक एनर्जी ग्रुप की स्थापना की है जिसमें देश भर के सारे विद्वान, साइंटिस्ट, संत, आचार्य और विशिष्ट लोग जुड़े हुए हैं जो चाह रहे हैं कि भारत को पुनः जागृत किया जाए। इसमें माननीय गोविंदाचार्य जी, लोकेश मुनि जी, रुद्रनाथ जी महाकाल, सुरेश चौहान के सुदर्शन न्यूज़ के जो डायरेक्टर हैं वो, इसके अलावा जो भी DRDO के डायरेक्टर भी हैं, इसमें कई साइंटिस्ट हैं। तो हम क्रॉस प्लेटफॉर्म एक बनाना चाह रहे हैं पैटर्न, ताकि सभी लोग अपने भारतवर्ष के उत्थान के लिए, अपना संस्कृति के लिए उत्थान के लिए कुछ कार्य कर सकें और सब मिलके एक भारत को श्रेष्ठ भारत बना सकें।
और रोग मुक्त भारत, पर स्वस्थ भारत, स्वच्छ भारत, सभी प्रकार की थीम्स जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने दी है, हम उसको पूर्ण करने में सहयोगी बन सकें।